मैं गर्म होता हूँ तो बस बाल नहीं, उलझने भी सीधी करता हूँ। लेकिन याद रखो, मेरी ताकत संतुलन में है। ज्यादा गर्मी चमक नहीं, नुकसान। मेरी हवा में रफ्तार है, गीले बालों की ठंडक को पल में उड़ा देता हूँ। लेकिन बहुत करीब आऊँ तो रूखापन छोड़, गर्मी से खपन जाता हूँ। मैं हर सुबह यही सोचता हूँ था। पहले मैंने सीखा कि बालों को घुमाना आसान नहीं होता। हर लहर मेरे भीतर ऊर्जा जगाती है। छोटी हूँ पर असर गहरा है, बस कुछ बूंदे और रूखापन गायब। चमक दिखती है पर असली कामर होता है। जब जीवन में थोड़ी फिक्र हो, मैं कहता हूँ बस हल्की बूंद।